हेलो फ्रेंड, मैं गणेश और आप देख रहे हो जीई टेक्निकल। फ्रेंड, आज की वीडियो में हम डायग्राम द्वारा एसी कंप्रेसर की वायरिंग कैसे करते हैं, उसे कैसे कनेक्ट करते हैं, उसको समझने की कोशिश करेंगे। तो फ्रेंड, वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड, स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा कि एसी का कंप्रेसर के कैसी वायरिंग किया जाता है, कैसे कनेक्ट किया जाता है। तो फ्रेंड, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।